एक अमीर आदमी को खांसी बहुत आती रहती थी। उसने कई उपाय किए, कई अच्छे से अच्छे डॉक्टरों को दिखाया, बहुत सारी दवाइयाँ भी खाईं, लेकिन खांसी खत्म होने का नाम ही नहीं लेती थी। और जाती भी कैसे। उस आदमी को खट्टी चीज़ें खाने का बड़ा शौक जो था, जैसे खट्टी दही, खट्टी लस्सी, खट्टी चटनी, खट्टी चाट, खट्टा अचार, खट्टे फल और भी ऐसी ही न जाने कई चीज़ें वो खाता रहता था। खांसी ठीक कैसे होती। एक दिन किसी ने उसे एक वैद्य के बारे में बताया तो वो वैद्य जी के पास गया और बोला, वैद्य जी, मुझे खांसी बहुत आती रहती है, क्या आप मेरा इलाज कर देंगे। वैद्य जी बहुत ही अनुभवी थे। खांसी ठीक करना तो उनके लिए चुटकियों का काम था। वैद्य जी बोले, तुम यहाँ बैठो, मैं अभी दवाई बना कर देता हूँ। यदि वैद्य जी अनुभवी थे तो वो मरीज भी कोई कम अनुभवी नहीं था। वो जानता था कि दवाई देते ही वैद्य जी खट्टा खाने को मना करेंगे। वैद्य जी दवाई बनाकर लाएं तो इससे पहले कि वैद्य जी कुछ कह पाते, वो बोला, मैं आपकी दवाई तो ज़रूर ले लूँगा, पर मेरी एक शर्त है कि मैं खट्टी चीज़ें खाना बंद नहीं कर सकता। वैद्य जी समझ गए कि इस व्यक्ति की जीभ बड़ी ही चटोरी है। वैद्य जी ने सोचा, यदि ये परहेज नहीं करेगा तो ठीक कैसे होगा। तभी वैद्य जी ने हंसकर कहा कि तुम खट्टा खूब खाना, मैंने तुम्हें कब रोका है। फिर खट्टा खाने का तो मज़ा ही कुछ और है। अगर खांसी हो और खट्टा खाएं तब तो फ़ायदा ही फ़ायदा है, इसमें नुकसान ही क्या है। खांसी में जो खट्टा खाए उसके घर कभी चोरी नहीं होती, कभी उसे कुत्ता नहीं काटता, और तो और वो कभी बूढ़ा नहीं होता। खांसी वाले आदमी ने जब ये सुना तो वो हैरान रह गया। वैद्य जी ऐसा कहेंगे उसने कभी सपने में भी नहीं सोचा था। वो बोला, ये तो आपने बहुत अच्छी बात बताई वैद्य जी, पर मैं समझ नहीं पाया, आप ज़रा विस्तार से समझाइए। वैद्य जी बोले, देखो, यदि तुम्हें खांसी है और ऊपर से खट्टा खाने की आदत है तो जल्दी ही तुम्हें कुकुर खांसी हो जाएगी। तब तुम रात भर कुत्ते की तरह खांसते रहोगे, खुद भी जागोगे और घर वालों को भी जगाए रखोगे। तो जब सभी जागते ही रहोगे, रात भर कोई सोएगा ही नहीं, तो ऐसे घर में चोर आएगा ही नहीं। और जब लगातार खांसते खांसते जब तुम्हारा शरीर बहुत कमज़ोर हो जाएगा, हाथ पैर कांपने लगेंगे, तब तुमसे बिना लाठी के चला भी नहीं जाएगा। और तुम स्वयं ही विचार करो कि जिसके हाथ में हर समय लाठी रहेगी तो उसे कुत्ता कैसे काट सकता है। फिर जब खांसी से तुम्हारे फेफड़े बिल्कुल ही खराब हो जाएंगे और शरीर सूख कर जर्जर हो जाएगा, तब तुम इस जवानी में ही मर जाओगे। तब तुम्हारे लिए बुढ़ापा आएगा ही कैसे। बेटा, खांसी में तो खट्टा खाना बहुत ही लाभदायक है। ये सब सुनकर वो खांसी वाला आदमी रोने लगा। वैद्य जी ने बड़े ही प्यार से उसके सर पर हाथ फिराया और कहा, प्यारे बच्चे, मेरी बात मानो तो जिद छोड़ दो। कुछ ही दिनों की बात है, जब तक खांसी पूरी तरह से ठीक ना हो जाए तब तक पूरा परहेज रखना ही पड़ेगा। उसके बाद तो जैसा सामान्य रूप से सभी खाते हैं तुम भी खाने लगना, बस मात्रा का ध्यान रखना, तब तुम्हें कोई परेशानी नहीं होगी। यही हाल हम सबका भी है।
हम भगवान की कृपा और आशीर्वाद पाना तो चाहते हैं, लेकिन हम अपने अहंकार, मोह, लोभ और वासनाओं को नहीं त्यागना चाहते, इसलिए हम हमेशा दुखी ही रहते हैं। तो दोस्तों, इस कहानी से आप लोगों को क्या सीख मिली, कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद। रीचा वॉइस।